अस्सलामुअलैकुम। तो यह है जी मेरा सोना जिहा तोता, इंदे नाल ड्यू है। माशाल्लाह बहुत वायरल है, इंदियां वीडियो मिलियन ते गई तो थोड़े अगू छोटी जी गुजारिश है, इसकी वीडियो नूं शेयर करो तो होर भी इनू मशहूर करो तो इनू वायरल करो। तो इंशाल्लाह मिठियां मिठियां गल्लां भी तुहानूं सुनाई सी तो इंशाल्लाह इंदे एक्शन ही तुहानूं पसंद आसन। अज वाली वीडियो वायरल करनी है, पूरी देखनी है, कट नहीं करनी। ड्यू इधर आ जाओ, कैमरे के पास आ जाओ, आगे आ जाओ। ये अब कैमरे के पास आएगा, आओ इधर आओ, पास आओ, फ़ोटो खींचना है, इधर आओ। ये अभी गुस्से में है थोड़ा, पहले ये बहुत कहना मानता है, बहुत ही प्यारा है। तो इसको वायरल करना है इंशाल्लाह। बोलेगा ड्यू, बोलेगा बोलेगा ना, बोलना है, थोड़ा सा बोल के दिखाओ। ड्यू बोलो, माशाल्लाह। कहना नहीं, मैं नहीं बोलो। शाबाश, आ जाओ, उंगली पे आ जाओ। शाबाश, अब बोलेगा, बोलो, चलो। इंशाल्लाह आज की वीडियो तेरी ये मिलियन तो वैसे ही अल्लाह के पास खैर हो। तो चल हुण कैमरे के पास आ, तेरा फोटो बनावा। उल्ट चल रहा है अज तो, ये वीडियो वायरल करनी है। ड्यू बोलो, इधर आओ, पास आओ, मेरे पास आओ, आओ। नहीं है ना, आज इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं? बोलो। ये जी साड़ा प्यारा जी तोता, तो इंदी ये मुख्तसार जी असां वीडियो बनाइए तो वायरल करनी है। अल्लाह हाफिज़।